ते बीजचा लागून लागून या बीज आहे ना बीज लागून लागून या आरामात. हो गया वो. अरे अरविंद गाड़ी तो बंदी होगी ना ऐसा करोगे तो. पानी का बहुत प्रॉब्लम हो रहा है. हर साल यही प्रॉब्लम है. खाली बोलते हैं कि पानी का भाव होएगा, साफ सफाई है, ये बाकी कुछ दिख नहीं रहा है यहाँ पे ऐसा कुछ. पुढे मी इसको एकदम टेक है ना टेक लेफ्ट हँड साईडला दाबून दाबूनच या. Sorry. और क्या बात है, मजा आ रहा है कि नहीं? अरे यार I don't know, my bike would stop.